नमस्कार। एथेनॉल कैसे बनाया जाता है और देश की जनता को कैसे उल्लू बनाया जाता है, ये पानी बेच के और महंगे वाले पेट्रोल को सस्ते दामों में बेचना। यानी 114 रुपए मिलने वाला है, बिल्कुल 70 रुपए 80 रुपए मिलने वाला पेट्रोल है। जबकि जो कांग्रेस सरकार के अंदर जो पेट्रोल मिलता था, बेकार है गवर्नमेंट। ऐसा बेहुदा गवर्नमेंट है जो पहले इंजन बनना चाहिए, तब ना उसमें E20 डलना चाहिए। रेट इस सरकार ने 170 रुपए के आसपास बढ़ा दी गई। अब आप सोचो, अब ये लोग क्या कर रहे हैं कि जो 80 रुपए मिलने वाला एथेनॉल को अभी 114 रुपए में बेच रहे हैं। ये आप देख सकते हैं किस देश की जनता को लूट रहे हैं, आप देख सकते हैं। और हमको और इसके बाद हमारा जो जनता, आम जनता का जो गाड़ियां व्हीकल जो खराब होते हैं, वो अलग खर्चा आप अंदाजा लगा सकते हैं। अब आपकी क्या राय है इसके बारे में कमेंट के अंदर जरूर बताएं।